हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरपीएससी ज्ञान। इस वीडियो में हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ और टाइपिंग टेस्ट के बारे में देखेंगे। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है सारी कैटेगरीज के लिए। नेक्स्ट है जो कंप्यूटर टेस्ट है, उसमें 2 पेपर होंगे, एक स्पीड टेस्ट होगा और एक एफिशिएंसी टेस्ट होगा। एफिशिएंसी टेस्ट में एक्यूरेसी चेक की जाएगी। नेक्स्ट है इसमें दोनों पेपर में 50-50 मार्क्स हैं और 20-20 जो है मिनिमम मार्क्स है। इतने ही मार्क्स लेके आने हैं, ये क्वालिफाइंग मार्क्स हैं इतने, और 10 मिनट्स का टाइम मिलेगा। पेपर जो है वो हिंदी में या फिर दोनों लैंग्वेज में हो सकता है। और इसकी फॉन्ट जो है हिंदी की वो कृति देव 010 है और इंग्लिश की है कैलिब्री। और 20 मार्क्स। और आंसर की में अगर आपको लगता है कि गलती है इसकी आंसर की में हाई कोर्ट की, तो आप लोग ऑथेंटिक प्रूफ के साथ अपनी जो क्वेरीज हैं भेज सकते हैं रजिस्ट्रार के ऑफिस में। 31 जुलाई तक रात को 12 बजे तक का टाइम है। उसके बाद कोई क्वेरीज एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी। इसलिए जिन जिन लोगों को प्रॉब्लम है आंसर की में, वो प्लीज़ अपनी क्वेरीज सेंड कीजिए हाई कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस में। थैंक यू, ऑल द बेस्ट। और टाइपिंग टेस्ट के लिए आप टाइपिंग ट्यूटर करके एक सॉफ्टवेयर आता है, वो इंस्टॉल कर लीजिए और इसमें आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रैक्टिस कर सकते हैं।